بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. اب یہاں سے ابواب البر کی تفاصیل شروع ہو رہی ہیں. اسلام کا نظام عدل و انصاف پر، مساوات پر قائم ہے. اعتراف فضائل و کمالات کے ساتھ ساتھ اسلام انسانیت کے ناطے تو ہر انسان کو ایک دوسرے کے مساوی، مماثل اور معادل قرار دیتا ہے. وصف انسانیت میں کسی کو کسی پر کوئی فضیلت نہیں ہے. یہی اصول، یہی ضابطہ اور یہی نظریہ و دستور حجۃ الوداع کے حتمی اور قطعی فیصلے و خطبے میں سنایا گیا تھا کہ لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأبيض على أحمر ولا لأحمر على أسود إلا بالتقوى أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اسلام نے ہر انسان کو ذاتی طور پر دوسرے کا مساوی قرار دیا ہے، لیکن زمانے جاہلیت میں عجیب دستور تھا کہ مقتول کا خون جتنا قیمتی سمجھا جاتا تھا اس کا بدلہ اسی بھاؤ سے لیا جاتا تھا. سروں کو گنا نہیں جاتا تھا بلکہ خون تولا جاتا تھا. انسانوں کے فضائل و کمالات کا اعتبار کر کے اس کی قیمت کا اندازہ لگایا جاتا تھا. اسلام نے آ کر یہ بتایا کہ مرد ہو یا عورت ہو، پیمانے کے باہر بہن جوڑ تھی نہ پڑا، مرد ہو یا عورت ہو، ہر ایک دوسرے کے مساوی ہے. اس باب میں نیز شریف خاندان کا ہو یا وضیع اور خسیس خاندان کا ہو، یہ سب ایک دوسرے کے مساوی ہیں. اگر کوئی شریف کسی، کوئی غنی کسی، غریب اور فقیر خاندان کے کسی فرد کو قتل کر دے گا تو اس کو بھی اس کے بدلے میں قتل کیا جائے گا، اور اگر کوئی غریب کسی امیر کو قتل کر دے گا تو اسے بھی اس کے بدلے میں قتل کر دیا جائے گا. اس کا نام نظام قصاص ہے، اور یہ قانون قصاص انسانی جسم و جان کے تحفظ کے لیے بنایا گیا ہے. قرآن کریم انسانی جان کی ہلاکت کو پوری انسانیت کی ہلاکت قرار دیتا ہے. یہ اکبر الکبائر ہے، بلکہ ترمذی شریف کی روایت میں آیا لزوال الدنیا اہون علی اللہ من قتل رجل مسلم. اسلام کا یہ قانون قصاص قتل ناحق کے جرائم کے سد باب میں بے حد مؤثر ہے، اور اس کی تاثیر مجرب ہے. یہ قصاص کی سزا ہر قاتلانہ رجحان رکھنے والے کے لیے اس کے ناپاک ارادوں کی تکمیل کی راہ میں دیوار آہنی اور سد سکندری بن کر اس کے قاتلانہ مشتعل جذبات کو سرد کر دیتی ہے. اسی لیے تو قصاص کو عین حیات قرار دیا گیا کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ. قصاص زندگی ہے کہ ایک قاتل کو مار کر پورا معاشرہ مامون، محفوظ
और मुतमईन कर लिया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ इस्लाम की रहमत आम्मा को भी देखें कि मकतूल के वरसा को क़िसास के इख्तियार के साथ साथ माल लेकर माफ़ करने का भी इख्तियार दिया है। सिर्फ इख्तियार ही नहीं दिया बल्कि उसकी तरगीब और उसकी सिफारिश, फमन उफिया लहु मिन अखीही, अखीही का लफ्ज़ लाकर की गई, निहायत खूबसूरती के साथ नरमी करने की सिफारिश की गई है कि तुम ए मक्तूल के वारसाओ औलिया, तुम अपने खताकार कातिल भाई के मुकाबले में खता बख्श साबित हो जाओ। एक तरफ निज़ाम क़िसास में कानून अदल व मुसावात बताया गया तो दूसरी तरफ तकाज़े उखुवत भी पेश कर दिया, गोया इस तरह गर्म मिजाज और नर्म खू दोनों की रियायत हो गई। नीज जो शख्स किसी भी सूरत में माली दियत अदा करने पर कादिर ही न हो, उसके खुद की रिस्क व माश के मसाइल तंग हों, वो क्या दियत अदा कर सकता है? ऐसे लोग क़िसास को पसंद करेंगे और जहां रहम व करम, नर्म मिजाजी, नर्म खूई होगी, माली फरावानी होगी, वहां आपस की मुसालहत क़िसास पर तय पा जाएगी। बहरहाल एक बात सुनिए, क़िसास ये मुमासलत को कहते हैं। क़स्सल असर, फुलां के कदम ब कदम चला, किस्से भी मुमासिल नकल होते हुए चले आते हैं। मुमासलत क़िसास को कहते हैं, क़िसास मुमासलत को कहते हैं। और इस मुमासलत को कत्ल के बाब में ज़रूरी करार दिया गया। मुमासलत की तीन सूरतें हैं। नंबर एक मुमासलत ज़ातिया, नंबर दो मुमासलत वस्फिया और नंबर तीन मुमासलत फ़िलिया। मुमासलत ज़ातिया का मतलब हर इंसान दूसरे इंसान के बराबर है। काले गोरे, ग़ुलाम आज़ाद का कोई फ़र्क नहीं है। और मुमासलत वस्फिया का मतलब वस्फ में कमी बेशी न हो, आज़ाद आज़ाद के, ग़ुलाम ग़ुलाम के और औरत औरत के मिसल है। आज़ाद और ग़ुलाम में ज़ाती मुमासलत तो है लेकिन वस्फी मुमासलत नहीं है। मुमासलत फ़ालिया का मतलब यह है कि दोनों के फ़ैल में मुमासलत हो, कि एक ने तलवार से कत्ल किया है तो दूसरा भी तलवार से कत्ल करे। अगर एक ने तलवार से कत्ल किया और दूसरा उसको पत्थर मार कर ख़त्म कर दे तो फ़ैली मुमासलत नहीं होगी। अब सुनिए, इमाम मालिक और इमाम शाफ़ी अलैहिमर रहमा के यहाँ निज़ाम क़िसास में वस्फ़न और फ़ैलन मुमासलत ज़रूरी है। हनफिया के यहाँ सिर्फ मुमासलत ज़ातिया काफ़ी है, मक्तूल के बदले कातिल को कत्ल किया जाएगा, बस ख़त्म बात। वस्फ़न और फ़ैलन मुमासलत ज़रूरी नहीं है। अगर किसी ग़ुलाम ने आज़ाद को या आज़ाद ने ग़ुलाम को कत्ल किया, मुमासलत ज़ातिया है इसलिए कि दोनों इंसान है, बस ख़त्म हो गई बात। अब चाहे वस्फ़ी मुमासलत नहीं है तो भी क़िसास हनफिया के यहाँ लागू होगा। किसी ने किसी को बंदूक से उड़ा दिया, मर्डर कर दिया, तो अब उसको कत्ल कर दिया जाएगा तलवार से। ज़रूरी नहीं है कि उसको भी बंदूक से मारा जाए। मक्तूल के बदले कातिल को कत्ल करो, ख़त्म बात। न वस्फ़ी मुमासलत की ज़रूरत है न फ़ैली। हदीस शरीफ में आया, ला कौद इल्ला बिस सैफ़।
हनफिया इस्तेदलाल करते हैं इस बात पर कि जाती मुमासलत जरूरी है और बस। दलील अन नफ्स बिन नफ्स वल आईन बिल आईन इला आखिर आयत। अन नफ्स बिन नफ्स मुतलकन कहा गया है। नीज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत के बदले यहूदी को कत्ल कराया है और फरमाया अल मुस्लिमून ततकाफ़ दिमाउहुम। अब अगर आयत क़िसास में अल हुर्र बिल हुर्र वल अब्द बिल अब्द वाला मामला आया है तो वो सिर्फ शान नुज़ूल का ख्याल करके फरमाया गया है न कि उसके मफहूम मुखालिफ का एतबार होगा। नहीं, और वैसे भी हमारे यहां नुसूस में मफहूम मुखालिफ का एतबार नहीं होता। नीज अल हुर्र बिल हुर्री में कसरे इजाफी है न कि हकीकी। और एक बात यह भी तो है कि मफहूम मुखालिफ जन्नी है लिहाजा उसका एतबार भी नहीं होगा। एक बात और भी सुन लीजिए ताकि बहस हमारी मुकम्मल हो जाए। अगर मकतूल के वरसाओ अवलिया दियत यानी खून बहा लेने पर राजी हो जाएं तो आपस में मुसालहत हो जाएगी। खून बहा दियत माल पर किसी और चीज पर तय पाए तब भी जायज है, फौरी तौर पर हो या किस्तवार हो तब भी जायज है। दियत या माले सुलह की अदायगी सिर्फ कातिल के जिम्मे होगी, उसमें दूसरों को शरीक नहीं किया जाएगा। और ये भी सुनिए कि किसास चूंके नाकाबिल तकसीम है इसलिए एक वारिस के माफ कर देने से कुल किसास माफ हो जाएगा। अलबत्ता दियत वगैरह की रकम सबको मिलेगी, शरई सिहाम के मुताबिक सब पर तकसीम करेंगे। बल्फाज दीगर हुक्मन ये समझेंगे मकतूल को जो दियत मिली है वो अब उसके वरसा पर इस अंदाज में तकसीम की जाएगी गोया के मकतूल का तारका है। ये मसाइल जहन में रखने चाहिए। अब जरा हम किताब में चलते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा, कुरान करीम में कुतिबा ये फुरीजा के माने में आता है इसलिए कि असल किताबत खत को कहते हैं लेकिन किनाया किया जाता है इल्जाम से। और चूंकि कुतिबा के साथ आला आया और आला इल्जाम के लिए आता है। बात यह हुई थी कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो औस और खजरजी आपस में लड़ते बहुत थे, एक दूसरे पर तफाखुर बिल अंसाब वल अहसाब वल कमालात करते थे, बहुत लड़ते थे, कत्लो कताल होता था और एक के बदले में दो को मार डालते थे और गुलाम के बदले में आजाद को और आजाद के बदले में गुलाम को। ये आयत करीमा नाजिल हुई और ये बतलाया गया कि खून को तौलो मत, बस खून को गिनो। आज भी तो ये दौर अमेरिका और यूरोप में चल रहा है कि निहत्ते अफरादे इंसान को, निहत्ती कौमों को, करोड़ों लाखों लोगों को बम बरसाकर मार दिए जाएं, उनकी तरफ से कोई आवाज उठाने वाला नहीं और उनका सिर्फ एक इंसान मार दिया जाए तो उसके बदले में करोड़ों को मार दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है। ऐसे ही रसूम और तकालीद आमा को ख़त्म करने के लिए ये निज़ाम क़िसास आया और उसका तजर्बा लोगों ने करके देखा जिसकी बुनियाद पर पूरा इंसानी मुआशरा मामून हो गया था। भेड़िया और बकरी, भेड़िया और इंसान तक पर इसका असर पड़ा था कि दोनों साथ साथ घाट पर से पानी पी लिया करते थे। तो ए ईमान वालों, तुम पर क़िसास को फ़र्ज कर दिया गया है। बाज़ मुफस्सिरीन ने बड़ी अच्छी बात लिखी
कि क़िसास का हुक्म होने के बावजूद या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहा गया, मोतज़िला और ख़वारिज पर रद है कि जो मुर्तकिब कबाइर को खारिज अनिल ईमान समझते हैं। ये एक मुस्तकिल बहस है। क़िसास माखूज़ व मुश्तक है क़स्सल असर से, गोया कातिल कत्ल में एक ऐसे तरीके पर चला है कि उस तरीके की नकल की जाएगी, यानी उसको भी कत्ल किया जाएगा। किस्से को भी किस्सा कहते हैं, इसलिए कि किस्सा हिकायत का नाम है जो महकी के मुसावी होता है। मुमासलत के माने को चूंकि ये मुतजम्मिन है, इसलिए फी का सिला लाया गया। और बाजों ने कहा कि फिल कत्ला में फी सबबियत के लिए है, अई भी सबबी कत्लिल कत्ला, और कत्ला कतील की जमा है, जैसे मर्जा मरीज की जमा है। तो ए ईमान वालों, तुम्हारे ऊपर क़िसास फ़र्ज किया गया कत्ला के सबब से, या जैसे मैंने कहा कि ये क़िसास मुमासलत के माने को मुतज़म्मिन है, इसलिए फ़ी का सिला आया है। तो कत्ला और मक्तूलीन के बाब में क़िसास फ़र्ज किया गया, कत्ल के बाब में नहीं, कत्ला के बाब में, कत्ल में मुमासलत नहीं बल्कि कत्ला के बाब में। यह है हनफिया की बात। वस्फन व फ़ालन, हमारे मुसन्निफ तो चूंकि शाफ़ी नज़रिए के हामिल हैं, इसलिए ये क़ैद लगाते हैं कि मुमासलत वस्फिया और मुमासलत फ़ालिया की भी रियायत होगी। मैंने समझा दिया है इसको, अब उसकी तफसील कर रहे हैं कि अलहुर्रु बिलहुर्री, बिलहुर्री जार मजरूर मिलकर मुतालिक युख्तलु से, आज़ाद को आज़ाद के बदले में कत्ल किया जाएगा। मफहूम मुखालिफ ये निकला कि वला युक्तलुल हुर्रु बिल अब्दी, इसलिए कि मुमासलत वस्फिया नहीं है, आज़ाद को ग़ुलाम के बदले में कत्ल नहीं किया जाएगा, मफहूम मुखालिफ का एतबार करते हुए। अल अब्दु बिल अब्दी में मफहूम मुखालिफ का एतबार नहीं किया गया है, इसलिए कि मफहूम मुआफिक या कयास कह लो, ये दलालत करता है कि अल अब्द बिल हुर में क़िसास वाजिब है, यानी जब ग़ुलाम को ग़ुलाम के बदले में कत्ल किया जाएगा तो बतरीक़े क़यास बिल औलवियत ये कहेंगे कि आज़ाद को तो ग़ुलाम के बदले में, ग़ुलाम को अफ़वन, ग़ुलाम को जब ग़ुलाम के बदले में कत्ल किया जाता है तो ग़ुलाम को आज़ाद के बदले में तो बदरजे अवला कत्ल किया जाएगा। यानी अगर कोई ये कहे कि अलहुर्रु बिलहुर्री में मफहूम मुखालिफ का जब एतबार किया गया है तो अलअब्दु बिलअब्दी में भी कर लो कि ग़ुलाम ग़ुलाम को कत्ल करे तो ही क़िसास लिया जाएगा, अगर ग़ुलाम आज़ाद को करे तो नहीं। उसका जवाब दे रहे हैं कि क़यास का तकाज़ा ये है, कयास का तकाजा और मफहूम मुआफिक का तकाजा यह है कि अब्द को हुर के बदले में बदरजे अवला कत्ल किया जाएगा, कि जब अब्द को अब्द के बदले में कत्ल किया जाता है तो अब्द को हुर के बदले में बदरजे अवला। और कयास मफहूम मुखालिफ पर उन हजरात के यहाँ मुकद्दम होता है। इसी तरह अल उनसा बिल उनसा में भी बिल इजमा मफहूम मुखालिफ का एतबार नहीं है, इस तौर पर कि उनसा को जकर के बदले में भी कत्ल किया जाएगा। काजी बैजावी फरमाते हैं कि आयत करीमा में इस बात पर कोई दलालत नहीं है कि हुर को अब्द के बदले में कत्ल न किया जाए, जैसे कि उसके बरअक्स पर दलालत नहीं है, इसलिए कि काजी बैजावी फरमाते हैं मफहूम का एतबार वहाँ होता है जहाँ तख़सीस की कोई गरज सिवाय इख्तिसास हुक्म के जाहिर न हो, और यहाँ तो गरज जाहिर है, वो ये है कि इस आयत का नुज़ूल अरब के कबीलों में से
महलों में से, खानदानों में से, दो खानदानों के बारे में हुआ, उनमें से एक दूसरे पर तूल बतलाता था, लेकिन जब इस्लाम की दौलत से सरफराज हुए और उन्होंने इस्लाम की मुसावात को तस्लीम कर लिया तो फिर मामला ख़त्म हो गया और उनको बतला दिया गया। उन्होंने कस्में खाई फिर कि आज़ाद को ग़ुलाम के बदले में भी कत्ल करेंगे, ज़कर को उनसा के बदले में भी कत्ल करेंगे। ये आयत करीमा नाजिल हुई रद्द करने के लिए उनकी बात पर, और उनको हुक्म दिया गया कि तकाफ़ु करो। और इमाम मालिक और इमाम शाफी के यहाँ युक्तलुल हुर्रु बिल अब्दी, ये उस हदीस की बुनियाद पर मना किया गया है कि ला युक्तलु हुर्रुन बिल अब्दिन। और कयास करते हुए अतराफ पर, हमारे यहाँ कयास हुर्रु अब्द के दरमियान जारी नहीं होगा, इसलिए कि अन्न नफ्स बिन नफ्स। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साफ फरमाया अल मुस्लिमून ततकाफ़ु दिमाउहुम, तो अल हुर्र बिल हुर्रि वल अब्द बिल अब्दि वल उनसा बिल उनसा। वबैनति सुन्नतु अन्न ज़कर युक्तल बिल उनसा। सहीहैन की रिवायत की तरफ इशारा है कि हुजूर ने एक यहूदी मर्द को एक औरत के बदले में कत्ल कर दिया था। वबैनति सुन्नतु अन्नहु तुअतबरुल मुमासलतु फिद्दीन। हाँ, हदीस शरीफ में ये जरूर आया कि मुमासलत फिद्दीन की भी रियायत होगी, मतलब ला युक्तलु मुस्लिमुन वलौ कान अब्दन बिकाफिरिन वलौ कान हुर्रन। एक मुसलमान चाहे गुलाम हो, उसने किसी आज़ाद काफिर को भी कत्ल किया हो तो उससे क़िसास नहीं लिया जाएगा। हमारे यहाँ मुतलक काफिर मुराद नहीं है, अगर ज़िम्मी काफिर होगा तो उसके बदले में मुसलमान को कत्ल किया जाएगा। दिमाउहुम का दिमाइना व अमवालुहुम का अमवालिना। नीस वो लोग इस्तदलाल करते हैं ला युक्तलु मुमिनुन बिकाफिरिन। हमारे यहाँ तो मुस्तकिल रवायत है कि हुजूर ने एक मुसलमान को ज़िम्मी के बदले में कत्ल कर दिया, और इमाम शाफी ने जो दलील की ला युक्तलु मुमिनुन बिकाफिरिन, वहाँ काफिर से मुराद काफिर हरबी है। मुसलमान को मुस्तमिन के बदले में कत्ल नहीं किया जाएगा। हाँ, इसलिए कि मुस्तमिन गैर महकूनुद्दम है। ये मसाइल भी आपको याद रखने चाहिए। बकिया गुफ्तगू इंशाअल्लाह आइंदा। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी करीम।